धौनपुर के जंगल में एक चिड़ा और चिड़िया रहते थे। उनके दो बच्चे थे जिनका नाम चीकू और पीकू था। चिड़ा अपनी चिड़िया से बहुत प्रेम करता था और वो बहुत ही मिलजुल कर अपना जीवन व्यतीत करती थी। चिड़िया अपने पूरे परिवार के साथ बहुत खुश थी। उनके दोनों बच्चे बड़े ही प्यारे और लाजवाब थे। चिड़िया भी अपने चिड़े से बहुत प्रेम करती थी, बहुत खूबसूरत थी। उन दोनों की जोड़ी जैसे एक महाराजा और एक महारानी। दोनों जंगल में अपनी ज़िंदगी गुजर बसर कर रहे थे। काफ़ी समय बीत गया। एक दिन चिड़िया रानी कुछ बीमार हो गई और उसे कुछ उदासी हुई। वो महसूस करने लगी कि कहीं कुछ ऐसा न हो जाए। चिड़ा भी तुरंत समझ गया कि कुछ तो चिड़िया के मन में ज़रूर चल रहा है, जिसकी वजह से वो कुछ उदास है। तो चिड़ा अपनी चिड़िया से कहने लगा कि चिड़िया रानी, मुझे तुम अपनी उदासी का कारण बताओ। शायद हो सके कि मैं तुम्हारी समस्या का हल कर दूं, क्योंकि मुझसे ये तुम्हारा उदासी भरा चेहरा देखा नहीं जाता। क्योंकि मैं तुमसे बहुत प्रेम करता हूँ और अगर तुम मुझे अपनी समस्या बताओगे तो मैं कोशिश करूँगा कि उसे ज़रूर दूर कर सकूँ। इस पर चिड़िया रानी कहने लगी, महाराज, वैसे तो कोई बात नहीं है, लेकिन अगर फिर भी आप इतना आग्रह करते हैं तो मैं आपको बताती हूँ कि मुझे कल रात एक स्वप्न आया जिसमें मैंने देखा कि मैं कुछ दिनों के लिए बीमार हो गई और बीमारी इतनी लंबी थी कि मेरा इलाज कहीं भी हो पाना मुश्किल था। मेरी भी जान पर बनी थी और आप भी बहुत परेशान थे। मुझे भी दुख होता जब आप उदास होते, लेकिन होने के आगे तो सभी बेबस होते हैं। बीमारी से यूं ही जूझती रही और एक दिन मेरे प्राण निकल गए। तो महाराज, कुछ दिनों के बाद आपने दूसरी शादी कर ली और जो मेरी सौतन आई थी उसने अपने दोनों बच्चों को घोंसले से नीचे गिराकर मार दिया। उन बच्चों को तड़पता देख मेरी आत्मा बहुत रोई, लेकिन कुछ ना आप कर सके और ना ही मैं कर सकी। तो महाराज, मैं आपसे आग्रह करती हूँ कि अगर मैं किसी कारणवश बीमार हो जाऊँ और बीमारी के दौरान मेरी मृत्यु हो जाए तो कृपया आप दूसरी शादी ना करवाएं। इतनी सुनकर महाराज चिड़े के आँखों में आंसू आ गए और वो अपनी चिड़िया रानी से कहने लगा कि रानी, तू मुझ पर भरोसा रख।
ना ही तो कभी वो दिन आएगा कि तुम्हारी अकाल मृत्यु होगी, और ना ही कभी मैं ऐसा करूँगा कि मैं तुम्हारी सौतन लेकर आऊँ और अपने नन्हे मुन्ने प्यारे बच्चों को उसके हाथों मरवा दूँ। यह मैं तुमसे वचन करता हूँ। लेकिन होनी तो होकर ही रहती है। कुछ समय बीत गया और चिड़िया रानी बीमार हो गई, जिसकी वजह से उसकी मृत्यु हो गई। और जैसा चिड़िया रानी ने स्वप्न देखा था कि महाराज ने दूसरी शादी कर ली और उसकी सौतन को घर ले आया। उसकी सौतन ने आते ही उसके दोनों बच्चों को घोंसले से नीचे गिर दिया और वो मर गई। जब चिड़े को अपनी चिड़िया रानी के बताए हुए सपना याद आया तो उसकी आंखों में पानी आ गया और वह मन ही मन रोने लगा और कहने लगा कि मुझे माफ़ कर देना, मुझसे बहुत बड़ी भूल हो गई जो कि शायद क्षमा के भी काबिल ना हो।